आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। Hello students, let's start the question. Question here is read the following four statements. How many above statements are incorrect? तो यहाँ पे जो है हमें read करना है फोर statements को जो दिए गए हैं और बताना है कि कितने जो statements हैं वो incorrect दिए गए हैं। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट स्टेटमेंट से which is the second heard sound dove which is associated with the closure of the bicuspid and the tricuspid valve। तो ये जो हमारा स्टेटमेंट है वो यहाँ पे गलत होता है बिकॉज द सेकेंड हर्ट साउंड जो कि होती है डव वो हमारी एसोसिएटेड होती है विद द क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल्व्स जो कि हमारे होते हैं एओर्टिक एंड द पल्मोनरी वॉल्व। राइट, देखेंगे सेकेंड स्टेटमेंट दिया गया है द ड्यूरेशन बिटवीन consecutive second and the first heart sound is 0.5 सेकेंड इन कार्डिक साइकिल। तो ये जो हमारा स्टेटमेंट है वो भी यहाँ पे गलत होता है। राइट, बिकॉज जो ड्यूरेशन है दो कॉन्जिक्यूटिव सेकेंड और फर्स्ट हार्ट साउंड की दैट इज 0.8 सेकेंड इन द कार्डिक साइकिल। देखेंगे थर्ड स्टेटमेंट दिया गया है द हार्ट बीट ऑफ अ ह्यूमन इंक्रीज व्हेन एड्रेनालाइन हार्मोन इज इंजेक्टेड इनटू इट। तो ये जो हमारा स्टेटमेंट है वो भी यहाँ पे बिल्कुल सही है। ह्यूमन की जो हार्ट बीट है ये बढ़ जाती है जब एड्रेनालाइन हार्मोन जो है वो पर्सन में इंजेक्टेड किए जाते हैं बिकॉज एज वी नो एड्रेनालाइन जो हार्मोन है ये हमारे रिलीज होते हैं फ्रॉम द एड्रीनल ग्लैंड्स ड्यूरिंग द कंडीशन जो कि होती है हमारे फ्लाइट, फाइट और फ्राइट। राइट, आफ्टर दैट देखेंगे फोर्थ स्टेटमेंट हमें यहाँ पे दिया गया है द arterial systole in cardiac cycle increase the blood into the respective ventricle by about 70%। तो ये जो हमारा स्टेटमेंट है वो भी यहाँ पे बिल्कुल सही है। आर्ट्रियल सिस्टोल से यहाँ पे कंसर्न है आर्ट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन से। आर्ट्रिया जब जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे कार्डिक साइकिल में तो अल्टीमेटली जो हमारा ब्लड फ्लो है वो ज़्यादा हो जाएगा बिकॉज आर्ट्रिया से जो ब्लड है ये एंटर करता है इन द वेंट्रिकल दैट इज इंक्रीज जो है वो 70% इंक्रीज होगा ब्लड फ्लो का। देखेंगे ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है 3, ऑप्शन गलत है। सेकंड दिया गया है 4, ऑप्शन गलत है। थर्ड दिया गया है 2। तो हमारा जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वो है ऑप्शन थर्ड एंड रिमेनिंग हियर क्लियरली द रॉन्ग ऑप्शंस गिवन फॉर दिस क्वेश्चन। राइट, क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।